الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين باعث الأنبياء والمرسلين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين والصلاة والسلام على الصراط المستقيم أشرف الخلائق أجمعين سيدنا وسيد الأولين والآخرين حبيبنا وحبيب إله العالمين إمام المرسلين وخاتم النبيين أبي القاسم المصطفى وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين أما بعد فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه بسم الله الرحمن الرحيم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما صلى الله عليه وسلم برادران عزیز، گذشته دو شبوں سے شہر ملتان کی پرمودت فضا میں قرآن حکیم کی اس آیت کریمہ کے ضمن میں بعض ایسے مسائل پر گفتگو ہو رہی ہے جو نبوت اور مقام ختم نبوت سے متعلق ہیں. سورہ مبارکہ احزاب کی 40th آیت ہماری فکری رہنمائی کر رہی ہے. سورہ مبارکہ احزاب قرآن حکیم کا 33rd سورہ ہے اور اس کی 73 آیتیں ہیں. اگر کوئی سورہ احزاب کی 73 آیتوں کو سمجھ لے تو 73 فرقوں کا طلسم کافور ہو جائے. صراط مستقیم مل جائے. سورہ مبارک احزاب بجائے خود بے پناہ سورہ ہے اور اسی سورہ میں آیت صلوات ہے, اسی سورہ میں آیت تطہیر ہے, اسی سورہ میں آیہ رحمت ہے, اسی سورہ میں آیہ ختم نبوت ہے. قرآن حکیم کا ہر سورہ اپنی جگہ ایک خاص شان رکھتا ہے.
سورہ مائدہ کی اپنی شان ہے، سورہ احزاب کی اپنی شان ہے، علماء بھی تشریف فرما ہے بزم میں، ان کی موجودگی میں جی تو چاہتا ہے کہ کچھ علمی بحثیں علمی اصطلاحوں میں چھیڑی جائیں، مگر اس گفتگو کا بار اپنے جوان و نوجوان ساتھیوں پہ نہیں ڈالنا چاہتا، اس لیے گفتگو اس انداز سے آگے بڑھے گی کہ کچھ علمی حوالے ضرور آئیں گے، لیکن بقول میر شعر میرے ہیں گو خواص پسند، شعر میرے ہیں گو خواص پسند، پر مجھے گفتگو عوام سے ہے، گزشتہ دو شبوں میں جو کچھ معروضات میں نے پیش کیے، دوران کلام بہت سے مسائل چھڑ گئے، قرآن مجید کی آیت کی خصوصیت بھی یہ ہے، جس کی طرف میں نے پہلے ہی اشارہ کیا تھا کہ بات شروع ہوتی ہے زمینی اور زمانی حوالوں سے اور پہنچ جاتی ہے مقام قاب قوسین و عدنان تک۔ آیت شروع یہاں سے ہو رہی ہے کہ ما کان محمد ابا احد من رجالکم، محمد تمہارے مردوں میں سے کسی کے باپ نہیں ہیں، یہ کہہ کر تمام زمینی اور زمانی رشتوں کی نفی کر دی گئی، اور اس کے بعد ارشاد ہوا کہ ولیکن رسول اللہ، لیکن یہ محمد اللہ کے رسول ہیں، وخاتم النبیین، اور صرف رسول ہی نہیں ہیں بلکہ خاتم النبیین ہیں، ان پہ نبوت کا سلسلہ ختم ہے۔ آخر آیت میں جو مقطع آیت ہے وہ ہے وَكَانَ اللَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمًا، اور اللہ ہر ہر جس چیز کا پورا پورا علم رکھنے والا ہے۔ غور طلب مسئلہ یہ ہے کہ اس مضمون سے صدر آیت و ذیل آیت میں ربط کیا ہے، صدر آیت و ذیل آیت میں ربط کیا ہے، محمد تمہارے مردوں میں سے کسی کے باپ نہیں ہیں، یہ ایک تاریخی بیان معلوم ہوتا ہے، شجر نجف سے متعلق بات معلوم ہوتی ہے، اس کے بعد بات رسالت و نبوت کی آ جاتی ہے کہ تمہارے مردوں میں سے کسی کے باپ نہیں ہیں محمد، مگر اللہ کے رسول ہیں، خاتم النبیین ہیں۔ یہ آخر میں جو بات کہی گئی کہ اور اللہ وکان اللہ بکل شیء علیما، اللہ ہر ہر شے کا پورا پورا علم رکھنے والا ہے، یہ علم الہی کے حوالے کی ضرورت کیوں پیش آ گئی؟ اور کلام کلام الہی ہے، اسی لیے میں روز اول سے کہہ رہا ہوں کہ اس کلام میں جملوں کی ترکیب اور ساخت سے لے کر مضمون و محتوی تک ہر چیز متوجہ کرتی ہے کہ یہ کلام معمولی کلام نہیں ہے۔ عام انسانی ذہن کی تخلیق ہوتی تو سیاق و سباق عبارت کچھ اور ہوتی، سیاق عبارت کسی اور انداز سے، سباق عبارت کسی اور انداز سے، لیکن اس وقت آغاز کہاں سے ہو رہا ہے، کس نقطے کے بیان سے، وسط میں کیا بات کہی گئی، آخر آیت میں علم الہی کا حوالہ دیا گیا۔ اب اگر قرآن مجید کا مطالعہ کیجئے تو اندازہ کیجئے گا کہ ہر اس جگہ علم الہی کا حوالہ دیا گیا ہے جہاں ذہن بشری میں اٹھنے والے سوالوں کا جواب دینا مقصود ہے۔ خصوصیت کے ساتھ ان مقامات پر جہاں مناصب الہیہ کا تذکرہ ہوا ہے، جہاں اللہ نے عہدے دیے ہیں اور اس کے بعد اپنے علم کا حوالہ دیا ہے۔
सबसे पहला ओहदा जब बट रहा था, तकसीम हो रहा था, ऐलान हो रहा था, पहली ही मजलिस में जिक्र आ गया था जालो जाहिल का, इन्नी जाइलुन फिल अर्द खलीफा, मैं ज़मीन पर खलीफा बनाने वाला हूँ। एतराज़ हुआ, अतजअलु फीहा मन युफ़सिदु फीहा व यस्फिकु दिमा, क्या तू ऐसे शख्स को बनाएगा, ऐसे फ़र्द को बनाएगा कि जो फसाद बरपा करेगा, फितना बरपा करेगा, खून रेजी करेगा। जवाब क्या दिया गया, इन्नी अअलमु मा ला तअलमु, जो मैं जानता हूँ वो तुम नहीं जानते। हवाले एतराज का जवाब किस लिहाज से दिया गया, इल्म इलाही के। तो एक उसूल समझ में आया कि जहाँ जहन बशरी में या किसी भी जहन में, चाहे जहन बशरी हो चाहे जहन मलकी हो, आखिर वो मलाइका का एतराज था, वो मलाइका का एतराज था, चाहे ज़हन मलकी हो या चाहे ज़हन जिन्नी हो चाहे ज़हन बशरी हो, किसी भी ज़हन में जब एतराज़ पैदा होगा किसी अम्र इलाही पर, तो जवाब में इल्म इलाही का हवाला आएगा। ज़रा सा लुत्फ़ और राफ़त व आज़मत रब ज़ुलजलाल पर तवज्जो कीजिए, परवरदिगार ने अपने किसी भी फैसले पर अपनी कुदरत का हवाला नहीं दिया है, इल्म का हवाला दिया। तवज्जो रखिएगा, अपने इस रब पे नाज कीजिए, इस माबूद पे नाज कीजिए, इस खुदा पे नाज कीजिए और इस किताब पे नाज कीजिए। आम तौर पे क्या होता है, किसी के पास पैसा हो, रुपया हो, इख्तदार हो, जवाब क्या देते हैं, मेरा पैसा है मैं जो चाहे करूं, मुझे इख्तियार है मैं जो चाहे करूं, मैं कुदरत रखता हूं मैं जो चाहे करूं, मैं हाकिम हूं मैं जो चाहे करूं, मैं मालिक व मुख्तार हूं मैं जो चाहे करूं। अल्लाह ने कहीं भी अपनी कुदरत के हवाले से जवाब नहीं दिया है, इल्म के हवाले से जवाब दिया, ताकि जहन मुतमइन हो जाए, मुजतरिब न रहे। यानी बताना ये कि निज़ाम निज़ाम आलिमाना है, निज़ाम निज़ाम हकीमाना है, निज़ाम निज़ाम जाबिराना नहीं है। बहुत बड़ी बहस है, ये बहुत बड़ी बहस है, जगह जगह जहनों में शुभे उभरते हैं, कुछ हमारा नफ्स ऐसा है कि उसमें शुभे पैदा होते हैं, जहन ऐसा है कि उसमें सवालात पैदा होते हैं, और कुछ हजरत शैतान वसवसे डालते हैं। मगर याद रखिए कि शैतान वसवसे से ज़्यादा कुछ नहीं कर सकता, इस शुभे का जवाब मैं पहले दे चुका हूँ, मगर बार बार सवालात आते हैं तो जवाब देना पड़ता है। लोगों के जहनों में शायद ये है कि शैतान बेपनाह कुदरत व कुव्वत व ताकत व सलाहियत का मालिक है, जहाँ तक खुदा की खुदाई वसी है वहाँ तक शैतान की वसत है, नऊज़ बिल्ला। लोगों के जहनों में ये कि जैसे खुदा शहरगे हयात से ज़्यादा करीब है, ऐसे ही शैतान, इधर हिदायत फरमाता है खुदा, इधर शैतान जो है वह गुमराही करता है। ऐसा कुछ नहीं है, शैतान ऐसी कोई बेपनाह क़ुव्वत नहीं रखता, न उसकी शख्सियत नामुतनाही है, न उसकी ज़ात नामुतनाही है। एक फ़र्द है नारी, एक जिन है, जिन की खिलकत नार से हुई है, आग से हुई, एक आतशी मखलूक, एक महदूद, एक फ़र्द वाहिद। आम तौर पर जिनों की उम्रें ज़्यादा होती हैं उसकी भी उम्र ज़्यादा है, कुछ और उसने मांगी अल्लाह ने बढ़ा दी, एक फ़र्द वाहिद, एक फ़र्द वाहिद, महदूद फ़र्द है। इसके उसका लश्कर बहुत बड़ा है, वो खुद तन्हा है, उसका लश्कर बहुत बड़ा है।
क्योंकि जितने काफिर जिन हैं सब उसी की पार्टी में हैं। सब उसी की पार्टी का लफ्ज़ में कुरान में इस्तेमाल हुआ है भाई, हिज़्बुल्लाह अल्लाह की पार्टी, हिज़्बुश्शयातीन शैतान की पार्टी, सब उसी की पार्टी में, सब उसी के हिज़्ब में है। इस तरह उसका लश्कर बहुत बड़ा है, तो वो अपने लश्कर को मुतय्यन करता है, कुछ लोगों को इस मुल्क में, कुछ लोगों को उस मुल्क में, कुछ लोगों को इस उम्मत पे, कुछ लोगों को उस उम्मत पे, कुछ लोगों को इस ख़ानदान पे, कुछ लोगों को उस ख़ानदान पे, वो तकसीम करता है, लश्कर है। लेकिन तने तनहा उसके अंदर इतनी सलाहियत बेपनाह नहीं है कि जहाँ तक खुदा की खुदाई वहाँ तक वो उसकी शख्सियत वसी है, हरगिज़ नहीं, कोई मुकाबला नहीं है। अगर नऊज़ु बिल्लाह किसी के जहन में ऐसी कोई तस्वीर शैतान की है तो वो मुवाहिद नहीं है। जल्लत आज़मत खुदा की खुदाई, खुदा की आज़मत, अल्लाहु अकबर, खुदा की आज़मत, खुदा ज़ात मुताल कदीम है, अज़ली है, अबदी है, हई है, क़य्यूम है, क़ादिर है, खालिक है, है? खुदा के मुकाबले में आप शैतान को समझ, शैतान कुछ नहीं है, शैतान कुछ नहीं है, सारी खिलकत खुदा की बनाई हुई है, शैतान की बनाई हुई कोई चीज़ है? इतनी बड़ी कायनात किसकी बनाई हुई है? खुदा की, अल्लाह सुबहानहू व तआला, शैतान की बनाई हुई क्या चीज़ है? कुछ नहीं। कायनात में जितनी कुव्वतें हैं किसकी ताबे हैं? खुदा की ताबे हैं। शैतान की ताबे क्या चीज़ है? कोई चीज़ नहीं है जब तक कि आप खुद को उसके ताबे ना बनाएं। आप अपने आप को उसके ताबे फरमान बना लें तो बना लें, वरना आप उसके ताबे फरमान हैं नहीं। तवज्जो है, दरमियान में बात आ गई, आज बहुत से सवालों का जवाब देना है इसलिए बहुत देर तक तकरीर करूंगा। आप सहारा देते रहेंगे तो गुफ्तगू होती रहेगी, हालांकि सीने में ताकत नहीं है। सुन लीजिए जवाब, ख़वातीन भी दूर दूर से आती हैं मजलिस सुनने के लिए, हजरात तशरीफ़ लाते हैं, बच्चों की तरबियत आपके ज़िम्मे है। शैतान से डराना छोड़ दीजिए बच्चों को, अपने बच्चों को कहिए कि तुम्हारे अंदर तस्खीरे कायनात की क़ुव्वत है। शैतान क्या है तुम्हारे सामने? इंसान, इंसान, इंसान को परवरदिगार आलम ने तस्खीर कायनात की सलाहियतें देकर पैदा किया है। शैतान क्या चीज है? कुछ भी नहीं है। शैतान सिर्फ वसवसा कर सकता है, सिर्फ वसवसा, ना भूलिएगा, सिर्फ वसवसा। उसका वसवसा अहम है, ज्यादा कवि है या अशरफुल मखलूकात होने की हैसियत से आपका अज़्म व इरादा? आप इंसान हैं, अशरफुल मखलूकात हैं, आपका अज़्म व इरादा ज्यादा मुस्तहकम होना चाहिए या शैतान का वसवसा? आप अपने को क्यों कमजोर समझते हैं? किसी जवान ने मुझसे कहा, मैंने मिसाल दी एक जगह यही कि जनाब वाला शैतान क्या करता है, कहते शैतान ने बहका दिया, क्या करता है बहका कर? कभी ऐसा हुआ कि कोई साहब घर से निकले हों सुबह अंधेरे मस्जिद में जाने के लिए, और जब घर से निकले हों तो शैतान ने हाथ पकड़ लिया हो कि नहीं मस्जिद में नहीं जाने देंगे? इतने बड़े मजमे किसी का तजर्बा है? किसी की कलाई पकड़ी है कभी शैतान ने कि नहीं मस्जिद में नहीं जाने देंगे? कभी ऐसा हुआ है कि आपने वज़ू के लिए पानी रखा और गायब हो गया हो? वज़ू के लिए, हम पुरानी मिसालें दे रहे हैं, लोटे में पानी रखा आपने, वैसे भी मुस्तहब है कि आफ्ताबे में पानी लेकर वज़ू किया जाए, आफ्ताबा रखा आपने, अब मालूम हुआ कि गायब, क्या हुआ? शैतान ले गया। कभी हुआ है किसी के साथ?
किसी के सामने से सजदगा गायब हुई है कभी? सिर्फ एक मुल्क में होती है। वहां भी शैतान गायब नहीं करता। उस मुल्क में भी जितने हाजी हैं सबको तजर्बा होगा, सजदगा रखी सामने या ठोकर मार दी गई या उठा ली गई। वो न शैतान ठोकर मारता है न शैतान उठाता है। जो काम शैतान भी नहीं करता, वो काम अगर मुसलमान करे तो फिर जेब देता है शैतान को पूरा कहना। और वो भी मुसलमान कहाँ करता है? मस्जिद नबवी में, रियाजुल जन्ना में, मस्जिदुल हराम में। न जनाब वाला शैतान आपकी कलाई पकड़ता है मस्जिद में जाने के से रोकने के लिए, न पानी गायब करता है, न सजदगा गायब करता है, कुछ नहीं कर सकता शैतान। शैतान को तकवीनी कुव्वत हासिल नहीं है, न तकवीनी कुव्वत हासिल है, न तशरीई कुव्वत हासिल है। शैतान सिर्फ वसवसा कर सकता है, सिर्फ वसवसा। वसवसा ख्याल की भी ज़ईफ सतह है। कुव्वत ख्याल का नाम वसवसा नहीं है, एक ज़ईफ से ख्याल का नाम वसवसा है। एक ज़ईफ सी ख्याल की रौ पैदा कर देना शैतान के अगर इख्तियार में है तो आप बहैसियत अशरफुल मखलूकात जो आज़म रखते हैं, इरादा रखते हैं, हिम्मत रखते हैं, हौसला रखते हैं, कुव्वत अमल रखते हैं, वो किस दिन काम आएगी? इसलिए शैतान का उज़्र लेके ना, ये शैतान का खौफ दिलों से। डरिए तो अपने नफ्स के शर से डरिए, अपने नफ्स के शर से डरिए, शैतान से न। शैतान एक ला हौल वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह से दूर हो जाता है। खुदा की तदबीर और कुव्वत के आगे कोई नहीं ठहरता। बहरहाल ये तो दरमियान में आ गई थी बात, चूंकि कई रोज से सवाल हो रहा था और इसलिए मैं बार बार कहा जा रहा है कि लोगों के जहनों में यह है कि शैतान बेपनाह ताकत रखता है, जहाँ जहाँ खुदा की हुकूमत और खिलकत वहाँ वहाँ शैतान। हरगिज़ नहीं, एक फ़र्द है, एक फ़र्द महदूद, मादूद, कमज़ोर, ज़ईफ़। आग की हकीकत क्या है? आग पे एक मुट्ठी खाक डाल दीजिए, आग बुझ जाती है। एक मुट्ठी खाक डालिए, आग खामोश, वो आतिशी मखलूक है, आप खाक से पैदा हुए, आप खाक से पैदा हुए हैं। इसीलिए जब शैतान ने कहा था कि मैं इन्हें सजदा नहीं करूंगा, तूने मुझे आग से पैदा किया, इन्हें खाक से, खुदा ने क्या कहा था? इन्नी आलमो माला तान, अरे मैं जानता हूं जो तुम नहीं जानते, तुम आतिशी मिजाज पे नाजा हो, ये खाक तुम्हें नाबूद कर सकती। ये मुश्तखाक मामूली नहीं है। इंसानी अजमत पे बहुत से शेर पढ़ता रहता हूं, आज फिर एक शेर जहन में आ गया मीर तकी मीर का। कहते हैं कि मुश्तखाक अपनी जो पामाल है यहां, इस पे न जा। मुल्ला सदरा का पूरा फलसफे हरकत जौहरिया पोशीदा है इसमें। मुश्तखाक अपनी जो पामाल है यहाँ, इस पे न जा, सर को खेचेगा फलक तक ये गुबार आखिरकार। ये इंसान मामूली नहीं है। तस्खीर कायनात की सलाहियत देकर परवरदिगार ने इंसान को पैदा किया है।
अपनी इंसानियत, अपने नामों से इंसानियत को महफूज रखिए। ये महफूज कैसे रहेगा? ये महफूज इस तरह रहेगा कि आप उस निज़ाम और नज़रिए के पाबंद रहें जो निज़ाम और नज़रिया क़ुरान ने पेश किया है, जो निज़ाम और नज़रिया क़ुरान ने पेश किया है उसके आप पाबंद रहेंगे, आपकी इंसानियत महफूज रहेगी। सूरह मुबारक 3, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वत्तीन वज़ैतून वतूर सीनीन وَهَذَا الْبَلَدِ الْأَمِينِ لَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ ثُمَّ رَدَدْنَاهُ أَسْفَلَ سَافِلِينَ। क्या पैगाम है इसमें? फिर सुनिए वो बात जो कहता रहता हूँ अक्सर, कि आम तर्जमे पढ़ के बात समझ में नहीं आएगी, तर्जमे पढ़ के बात समझ में नहीं आएगी। कुरान मजीद समझने के लिए अरबी सर्फ़ व नहव और उलूम अदब के अलावा भी कुछ चाहिए, एक कल्बी वाबस्तगी चाहिए, एक निस्बत चाहिए, एक तवस्सुल चाहिए, एक वसीला चाहिए, चाहिए कुरान समझने के लिए। मगर वो कौन है वसाइल? मोहम्मद और आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम। कोई गैर मासूम वसीला नहीं बन सकता, कोई गैर मासूम वसीला नहीं बन सकता। वसाइल व वसाइत इलाहिया सिर्फ और सिर्फ मासूमीन है। इससे तजावुज़ न करें वरना गुमराह हो जाएंगे, हलाक हो जाएंगे, मेहनतें, इबादतें, रियाजतें ज़ाया हो जाएंगी। सिर्फ मासूमीन। क़ुरान की तिलावत करें और देखें कि इसकी इबारत और इसका मज़मून कहाँ से शुरू होता है, कहाँ पहुँचता है, इसके दरमियान जो खला है वो कहाँ से पुर किया जाए। पहली आयत में मैंने मिसाल दी कि सदर आयत क्या है, ज़ैल आयत क्या है, इल्म का हवाला क्यों दिया गया। इस आयत में लक़द खलक़ना अल-इंसान फ़ी अहसन तक़वीम थुम्मा रददनाहु अस्फला साफ़िलीन, हमने इंसान को बेहतरीन अंदाजे, बेहतरीन साचे के साथ पैदा किया है, बेहतरीन सतह वजूद पर पैदा किया है, बेहतरीन हिस्से वजूद देकर पैदा किया है, अहसन तकवीम में पैदा किया है। कुरान मजीद की बाज़ तरकीबें ऐसी हैं कि जिनका तर्जमा मुमकिन ही नहीं है, और उन तरकीबों में से एक ये भी है अहसन तकवीम। हमने बेहतरीन साचे में, बेहतरीन अंदाजे में, बेहतरीन सतह वजूद पे, बेहतरीन हिस्से वजूद के साथ तुम्हें पैदा किया है। उसके फौरन बाद कहा गया थुम्मा रददना हो असफल साफिलीन, फिर हमने असफल साफिलीन में डाल दिया। क्या मानी है ये? गोया निज़ाम जबर है कि एक चीज़ को बुलंदी पे बनाया फिर पस्ती में डाल दिया? नहीं, ये नहीं है। आमतौर पर तर्जुमों से बात समझी जाती है। बड़े बड़े मुफक्किरीन हैरान रह गए इन मकामात को हल करने में। यहाँ पे एक बहुत बड़ी चीज़ पोशीदा है, जैसे मैंने वहाँ कहा बहुत से एतराज़ात आपके दरमियान में ब्रैकेट में हैं, उसका जवाब ये है कि वकाना अल्लाहु बिकुल्ले शैइन अलीमा, और अल्लाह हर चीज़ का इल्म रखने वाला है। इसी तरह यहाँ पर एक बहुत बड़ी इबारत है, हमने तुमको बेहतरीन अंदाजे के साथ, बेहतरीन साचे में, बेहतरीन सतह वजूद पर, बेहतरीन ज़मान व मकान में, बेहतरीन हिस्से वजूद देकर पैदा किया है। अब अगर तुमने हमारी दी हुई नेमतों की कदर की तो तुम इस मंजिल से ऊपर उठते चले जाओगे, और अगर तुमने नाकदरी की तुम मदद ना हो असफल साफिलीन। तो फिर तुम पस्ती में चले जाओगे। इसीलिए बाद में इल्लल्लज़ीना आमनु व अमिलुस्सालिहात फलहुम अजरुन गैरु ममनून। यहां पर एक कानून मकाफात अमल का ऐलान है कि जैसा करोगे वैसा नतीजा होगा। अल्लाह की दी हुई इस्मत व इफ़त और बुजुर्गी और बुजुर्गवारी और शरफ़ इंसानी और करामत इंसानी को महफूज रखोगे, बुलंदियों तक जाओगे, महफूज नहीं रखोगे पस्तियों में ढकेल दिए जाओगे। ये तुम्हारा अमल है जो तुम्हें बुलंद और पस्त करेगा।
परवरदिगार आलम ने आम कानून का ऐलान किया कि इंसान की कोशिश ज़ाया नहीं होती। وَلَيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَى, और कुछ भी इंसान के हिस्से में नहीं है सिवाय उसके जो उसकी कोशिश है। कुरान पैगाम सई व अमल है, अमल कोशिश कोशिश कोशिश। अलबत्ता ये सई कोशिश उस नजरिए और निजाम की पाबंद होनी चाहिए जो परवरदिगार ने हमारे लिए मुकर्रर किया है, और जिस नजरिए और निजाम को दर्जा कमाल तक पहुंचाने के लिए मकाम खत्मी मर्तबत को मुकल्लफ किया गया। मुकल्लफ किया गया किसे? मकाम खत्मी मर्तबत को, मकाम खत्म नबुव्वत को मुकल्लफ किया गया। यहां पर ठहरिए, खत्म नबुव्वत जनाब सरकार रिसालत में आप पे क्यों हो गई? इंसानियत का कारवां तो रवा दवा है, अभी इंसान पैदा हो रहे हैं और क्या अब बेतहाशा पैदा हो रहे हैं। कैसी आबादी बढ़ रही है, कैसी आबादी बेतहाशा बढ़ रही है। कारवां सिलसिला कारवां इंसानी आगे बढ़ रहा है तो नबुव्वत का सिलसिला रुक क्यों गया? हिकमत क्या है इसमें? सवाल पैदा होता है नहीं जहन में? जो लोग तहफ़ुज़ ख़त्म नबुव्वत पे बहसें करते हैं, ख़त्म नबुव्वत बहसें करते हैं, सादा सा सवाल है कि जब इंसानियत का सिलसिला जारी है तो नबुव्वत के कदम रुक क्यों गए? अगर इसका जवाब वो दे दें तो हम दूसरे सवाल का जवाब दे देंगे कि जब इंसानियत का सिलसिला जारी है तो इमामत का कदम क्यों रुक गया? इमामत का सिलसिला जारी रहना चाहिए, इमामत है वो पर्दे गैब में है तो उससे क्या फ़ायदा? अरे नबुव्वत भी तो आज पर्दे गैब में है, नबुव्वत भी पर्दे गैब में, नबुव्वत हज़रत ख़त्मी मर्तबत आज है बरकरार। कोई मुसलमान आज हज़रत की नबुव्वत का मुनकर नहीं हो सकता। ये नहीं कि हज़रत सिर्फ 11 हिजरी तक नबी थे, सन 11 हिजरी तक नबी थे, नहीं, आज हमारा नबी कौन है? हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हमारे बाद आने वाली नस्ल का नबी कौन होगा? हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। क़ुर्ब क़यामत जो नस्लें होंगी उनका नबी कौन होगा? हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हमारे नबी हज़रत ईसा नहीं हैं, वो नबी हैं, उनकी नबूवत का यकीन है हमें, मगर हमारे नबी वो नहीं हैं। हज़रत मूसा नबी थे, उनकी नबूवत का हम इनकार नहीं कर सकते, मगर हमारे नबी वो नहीं हैं। हज़रत इब्राहिम नबी थे, रसूल थे, इमाम थे, मगर हमारे लिए वो नबी और रसूल और इमाम नहीं है। तमाम अंबिया के नबी होने का यकीन रखना हम पर फ़र्ज़ है, मगर वो सब हमारे नबी नहीं हैं, अपने अपने वक्तों के नबी थे, मगर हज़रत ख़त्मी मर्तबत अपने वक्त के नबी नहीं थे। आज भी वही नबी हैं, कल भी वही नबी रहेंगे। और इतनी सी बात अगर समझ में आ गई कि नबी ये खातम जब से जहूर फरमाया है आज तक और कयामत तक नबी हैं और रहेंगे, तो ये भी आधा यकीन है। पीछे की तारीख में भी चले जाइए, जब से आलम व आदम का सिलसिला है यही नबी थे, जब तक आलम व आदम का सिलसिला है यही नबी रहेंगे। यही नबी थे, यही नबी हैं, यही नबी
रहेंगे। इसीलिए मैंने कहा था कि हकीकत नबुवत मुनहसर है ज़ात मुहम्मद में। अच्छा, नबी थे, नबी थे, कबल आदम भी यही नबी थे। जब ये साबित है कि कबल आदम यही नबी थे, तो फिर आदम को नबूवत क्यों मिली? जब यही नबी थे तो फिर नूह, इब्राहिम, मूसा, ईसा, ये सिलसिला किस लिए? नबूवत तो मुनहसर थी ज़ात मुस्तफ़ा में, लेकिन कुछ मसलहत बारी थी। खुदा खुदा था, मुहम्मद नबी थे, और फिर आदम की भी ज़रूरत पेश आई, नूह की भी ज़रूरत पेश आई, इब्राहिम की भी ज़रूरत पेश आई, उन दोनों हस्तियों के रहते हुए, उन हस्तियों के रहते हुए अल्लाह हमेशा से हमेशा रहेगा। रसूल, जब से अल्लाह ने रसूल का नूर मुबारक खल्क किया है, उस वक्त से रसूल रसूल हैं, नबी हैं। ये गुफ्तगू कर चुका कि जाले मुरक्कब नहीं, जाले बसीत है। इनको खल्क ही किया था बतौर नबी। मुस्तफ़ा खल्क ही हुए हैं बतौर नबी, खल्क हुए हैं बतौर नबी। मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम खल्क हुए हैं बतौर नबी, और अली का नूर और नबी का नूर मुत्तहिद था। नबी का नूर और अली का नूर मुत्तहिद था, और पैगंबर ने फरमाया कि परवरदिगार ने मुझे खल्क किया है। अव्वल मा खलक अल्लाह नूरी, सबसे पहले अल्लाह ने जो शय खल्क की वो मेरा नूर है। रसूल क्या फरमा रहे हैं कि अल्लाह ने मुझे खल्क किया, अल्लाह ने मुझे खल्क किया। खालिक वो है ये मखलूक, और फिर फरमाया कि अना व अलीन में नूर इन वाहिद, मैं और अली एक नूर से हैं। यानी जिस तरह अल्लाह के मखलूक पैगंबर हैं, उसी तरह अल्लाह के मखलूक अली हैं। फ़र्क यह है कि उस नूर के हिस्से में नबूवत मुनहसर है, इस नूर के हिस्से में विलायत मुनहसर है। वो खुदा है, ये नबी हैं। जब से ये नबी हैं तब से अली वली हैं। एक सलावात पढ़ दीजिए मोहम्मद। तो ये बातें आपकी समझ में आ रही हैं, इसलिए समझ में आ रही हैं कि मैं कोई ख़ास बात थोड़ी कह रहा हूँ। ये सब आपकी फितरत पे कंदा है। जो फितरत सलीमा आप लेके पैदा हुए हैं, जो फितरत इंसानिया आप लेके पैदा हुए हैं, जो फितरत तौहीद आप लेके पैदा हुए हैं, जिसके लिए खुदावंद कुद्दूस ने फरमाया फितरत अल्लाहिल्लती फतरन्नास अलैहा, ये उस फितरत में है कि खुदा खुदा है, खालिक खालिक है, बाकी सब चीज़ मखलूक है। नूर मुबारक मुहम्मद मुस्तफ़ा मखलूक है, नूर मुबारक अली मुर्तज़ा मखलूक है, अलबत्ता उनमें नबुव्वत मुनहसर है, इनमें विलायत मुनहसर है। और जो लोग इनकी विलायत के कायल हैं वो ये न समझें कि ये इनकी विलायत गदीर के बाद हुई है। इनकी विलायत गदीर के बाद नहीं है, जैसे रसूलुल्लाह की नबुव्वत बेअसत के बाद नहीं है। ये पैदा ही नबी हुए थे, ये खल्क ही नबी हुए थे, पैदा ही नबी हुए।
ये खल्क ही वली हुए थे, पैदा ही वली हुए। और आयत मुबारक विलायत पढ़ लीजिए सूरह मायदा में, इन्नमा वलीयकुमुल्लाह व रसूलुहु वल्लज़ीना आमनु अल्लज़ीना युक़ीमूना अस्सलात, बस तुम्हारा खुद तुम्हारा वली अल्लाह है और अल्लाह का रसूल और वो मोमिनीन जो ईमान लाने वाले हैं, जो ज़कात देने वाले, नमाज़ कायम करने वाले हैं, ज़कात देने वाले हैं, हारत रुकू में तीन अफराद का की विलायत का ऐलान हुआ। इस तीन अफराद की विलायत का ऐलान में कबल व बाद भी है, कबल व बाद है। मैं तो आयत पढ़ रहा हूँ, इन्नमा वलीयकुमुल्लाह, बस तुम्हारा वली अल्लाह है। उसके बाद रसूल की विलायत कब से शुरू होगी? जब विलायत खुदा ख़त्म होगी तब। विलायत खुदा तो कभी ख़त्म होने वाली नहीं है, विलायत खुदा कभी ख़त्म होने वाली नहीं है। खुदा वली है, खुदा के रहते हुए मुस्तफ़ा भी वली है, मुस्तफ़ा के रहते हुए अली भी वली है। जिन लोगों का बहुत सथी जहन है उनसे एक सथी सवाल कर लूं, ये अंगूठी हजरत अली ने दी थी रसूलुल्लाह की मौजूदगी में ना? रसूलुल्लाह मस्जिद में तशरीफ फरमा थे और लोग नमाज पढ़ रहे थे, एक साइल आया, उसने सवाल किया, तीन बार आवाज दी, किसी ने उसकी तरफ तवज्जो नहीं दी। अमीरुल मोमिनीन हालत नमाज में थे, अमीरुल मोमिनीन हालत नमाज में थे, जब तक वो लोगों को खिताब करता रहा अली की तवज्जो उसकी तरफ नहीं गई। वरना अली बखील नहीं है, अली के सामने एक बार से ज़्यादा मांगने की ज़रूरत नहीं है, अली सखी है, जवाद है, फयाज है, फयाज अलल इतलाक का वली है, उस ज़ात गनी का ये बनाया हुआ वली है, दस्त खुदा है अली, दस्त खुदा है। चूँकि अली दस्त खुदा है इसलिए जब तक वो लोगों से मांगता रहा दस्त खुदा ने कुछ नहीं दिया। जब उसने खुदा से खिताब किया, परवरदिगार गवाह रहना तेरी मस्जिद से खाली हाथ जा रहा हूं, फौरन दस्ते खुदा ने कहा अब खाली हाथ नहीं जा सकता। खुदा को पुकारा तो दस्ते खुदा ने दिया। अब ये अपनी अपनी बात है, कुछ लोग खुदा को पुकार के अली के हाथ से लेते हैं, कुछ लोग अली को पुकार के खुदा से ले लेते हैं, ये तो अपने अपने जान। इसमें बहस ना करो, इसमें बहस की गुंजाइश नहीं। वो खालिक है ये मखलूक है, वो माबूद है ये अब्द हैं, वो रब है ये मरबूब हैं, मगर इसमें इनमें और उसमें रिश्ता अजीब है। उससे मांगते हैं तो ये दे देते हैं, इनसे मांगते हैं तो वो दे देते हैं। देने वाले को तकलीफ नहीं है, दूसरे को क्यों तकलीफ होती है? सब लताफत शुऊर की मंजिलें हैं,
ये लताफत शुरूर की मंजिल है, ये लताफत रूह की मंजिल है, ये लताफत ताल्लुक की मंजिल है। वरना वो रब है ये मरबूब हैं, वो खालिक है ये मखलूक हैं, वो खुदा है ये वली हैं, वो राजिक है ये मरजूक हैं। ये तो खुद सूखी हुई जौ की रोटी घुटने से तोड़ के खाते हैं। ये जब फतह खैबर करते हैं, क़िला खैबर का दरवाज़ा तोड़ते हैं, लोग आके पूछते हैं या अली कैसे इतना बड़ा दरवाज़ा तोड़ लिया, जवाब क्या देते हैं, मा कला तो बाबा खैर बरा बेकुत जसदानिया, मैंने अपने जिस्म की क़ुव्वत से नहीं उखाड़ा है दर खैबर, मैंने रब्बानी क़ुव्वत से उखाड़ा। मैंने रब्बानी कुव्वत से, इलाही कुव्वत से। तो ये वाकया पेश आया मस्जिद में कि उसने तीन मरतबा आवाज़ दी, किसी ने उसकी आवाज़ पे आवाज़ नहीं दी। अली इब्ने अबी तालिब नमाज में मशगूल थे, जब उसने खुदा को पुकारा तो अली की रूह गोया उस वक्त अर्शी पे थी। जब अली नमाज पढ़ते थे तो यहाँ नहीं होते थे, अली की रूह कहीं और होती थी। जब अर्श से आवाज़ टकराई तो दस्ते अली आगे बढ़ा, जिब्राइल नाजिल हुए, जिब्राइल ने रसूल से कहा इन्नमा वलीयुकुम अल्लाह व रसूलुहु वल्लदीना आमनु अल्लदीना युकीमूना अस्सलात व युतूना अज़्ज़कात व हुम राकिऊन। रसूल ने फौरन मजमे की तरफ देखा, रसूल बेखबर नहीं है, रसूल आलिम है, मगर रसूल गवाह बनाना चाहते हैं, रसूल गवाह बनाना चाहते हैं। रसूल ने पूछा क्या तुम में से किसी ने ज़कात दी है, सदका दिया है? सब ने कहा या रसूल अल्लाह एक साहिल था, अली ने हालत रुकू में ज़कात दी है। कहा जिब्राइल ये आयत लेकर आए हैं, इस आयत में ये बताइए क्या ये है कि अली को विलायत मिलेगी रसूल तुम्हारी वफात के बाद? आयत में कहीं इशारा है कि आपकी वफात के बाद वली बनेंगे अली? ऐलान है इन्नमा वलीयुकुमुल्लाह, बस तुम्हारा वली खुदा है, रसूल है और ये सदका देने वाला हासर है विलायत में, तवज्जो रहे हासर है विलायत में। यानी कह दिया इन तीन दरवाजों के अलावा कहीं और न जाना, वरना शिर्क हो जाएगा, कुफर हो जाएगा। या खुदा से तलब करो, या मोहम्मद से तलब करो, या इन हस्तियों से तलब करो जिन्हें हमने विलायत अता की है। हसर विलायत, हसर विलायत। दरमियान में बात आ गई थी, ये तो दरमियान में बात, एक मौजू तो ये नहीं था, ये तो दरमियान में बात आ गई थी। मौजू तो मैं ये अर्ज कर रहा था कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नूर मुबारक व मुक़दस खल्क हुआ बहैसियत नबी, और इसीलिए मुनहसर है नबूवत उनकी ज़ात में, और इसीलिए ख़त्म नबूवत भी उनके अलावा किसी पे नहीं हो सकती। ये बात ज़हन आली में महफूज रखिए, इसे मैं चाहे ख़तीबाना अंदाज़ में कह के गुजर जाऊँ, लेकिन इस पर हकीमाना फ़लसफियाना साइंसी हर तरह के दलाइल कायम हैं और उनको बयान किया जा सकता है। बिल्कुल साइंसी और फ़लसफियाना और हकीमाना डिस्कोर्स और डायलॉग का मिजाज अलग होता है, मजलिस का मिजाज अलग होता है, इसलिए यहाँ इसी अंदाज से हम गुफ्तगू कर रहे हैं। मकाम ख़त्म नबूवत पे फ़ायज़ हैं पैगंबर, इन पे नबूवत ख़त्म हो गई, क्यों ख़त्म हो गई? सवाल ये था क्यों ख़त्म हो गई? हज़रत आदम से लेकर हज़रत ईसा तक सब नबी हुए, मुहम्मद के नबी रहते हुए।
और उनकी नबुवत के की बिना पर रसूलुल्लाह की ख़त्म नबुवत में शिर्क फिन नबुवत नहीं वाक़े हुआ। शिर्क फिन नबुवत तो नहीं हुआ। नबी ख़ातम रहे। कुंतु नबियन व आदम बैनल माए व तीन, में उस वक्त भी नबी था जब आदम आबो गिल के दरमियान थे। अव्वल मा खलक अल्लाह नूरी, अल्लाह ने सबसे पहले मुझे खल्क किया, मेरा नूर खल्क किया। कुंतु नबियन व आदम बैनल माए व तीन, में उस वक्त भी नबी था जब आदम आबो गिल के दरमियान थे। यानी मुस्तफ़ा नबी थे और उसके बाद भी नबी आदम बनकर आ गए। मुस्तफ़ा नबी थे फिर शीश नबी बनकर आ गए। मुस्तफ़ा नबी थे और नूह नबी बनकर आ गए। इदरीस नबी बनकर आ गए। इब्राहिम, ईसा, मूसा, नबूवत का 1,23,999 नबी आए, लेकिन इस नबी की नबूवत में शिर्क वाक़े नहीं हुआ। जिस तरह उन नबियों के आने से नबूवत में शिर्क नहीं हुआ, इसी तरह अब मुस्तफ़ा नबी हैं, उनके बाद अली इमाम हैं, हसन इमाम हैं, हुसैन इमाम हैं, इन इमामों की इमामत से शिर्क फिर नबूवत लाजिम नहीं आता। इमामत शिर्क फिर नबूवत नहीं है। बाज़ हज़रात मसले इमामत को इस तरह पेश करते हैं जैसे नबूवत में शिर्क हो गया। नबूवत महफूज है। खातमुन नबीइन मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम है, उनके बाद कोई नबी नहीं आ सकता। मुमकिन नहीं है कि कोई नबी हो जाए। जिस तरह मैंने पहली मजलिस में अर्ज किया था, पूरी कायनात मिलकर किसी को शरीक बारी बनाना चाहे तो किसी में शरीक बारी बनने की सलाहियत नहीं है। इसी तरह पूरी कायनात मिलकर किसी को नबी बनाना चाहे वो नबी नहीं बन सकता। नबूवत खत्म है मोहम्मद अरबी पर, मगर उसके बाद सिलसिला विलायत और इमामत का है। और यहां ठहर कर दो सवालों का जवाब जो आज दिन में किए गए थे। उसूल दीन तीन है, उसूल दीन तीन है, तौहीद, नबूवत, आखिरत। हमारा उसूल मजहब पांच है, तौहीद, आदल, नबूवत, इमामत, आखिरत, कयामत। उसूल दीन तीन है और तीन भी नहीं है, उसूल उसूल एक है। असलुल उसूल एक है, तौहीद। तौहीद अगर समझ में आ जाए तो खुद ब खुद नबूवत समझ में आ जाए। नबूवत और तौहीद अगर समझ में आ जाए तो आखिरत समझ में आ जाएगी। इस इन दो उसूलों के दरमियान, तीन उसूलों के दरमियान दो उसूल पोशीदा हैं, एक आदल, एक इमामत। क्यों? पहली मजलिस में मैंने अर्ज़ किया था और पहले अशरे में मैं मुसलसल अर्ज़ करता रहा हूँ, तौहीद की तालीम ही अल्लाह ने किस लिए दी? क़याम आदल के लिए। अल्लाह सुबहानहु व तआला बेनियाज है, वो हमारी आपकी बंदगी का मोहताज नहीं है, हमारे कलमे का मोहताज नहीं है। उसने इसलिए अपनी ज़ात गिरामी का तारुफ कराया, इसलिए राफत है, ये रहमत है, ये लुत्फ है, ये करम है उसका। एक लुत्फ तो ये है कि उसने वजूद अता किया, फिर दूसरा लुत्फ ये है कि उसने अपनी ज़ात की मारिफत अता की इजमाली सही, और कहा देखो मैं हूँ तुम्हारा रब, मैं हूँ तुम्हारा खालिक, मैं यकता और यगाना हूँ, कोई मेरा शरीक नहीं है। ये इसलिए असबाब लुत्फ तआरुफ कराया ताकि इंसान अपने खालिक को पहचाने और आदिलाना रवेश इख्तियार करे, मेयारी ज़िंदगी गुजारे, मेयारी ज़िंदगी गुजारे। ये मेयारी ज़िंदगी गुजर नहीं सकती जब तक कि आदल ना हो। लेकिन इंसानों में कुछ ऐसे अफराद पैदा हो गए जो खुद खुदा की अदालत का इनकार करने लगे। जब किसी चीज़ का इनकार किया जाता है तो फिर उसका इसरार बढ़ जाता है। चूंकि लोगों ने नऊज़ुबिल्लाह खुदा ही के आदिल होने का इनकार कर दिया, इसलिए उसकी तमाम सिफतों में से इस एक सिफत पर अलाहिदा से गुफ्तगू करनी पड़ी।
वरना तौहीद पर गुफ्तगू कोई करे तो उसमें इल्म खुदा की गुफ्तगू भी शामिल है, कुदरत खुदा की गुफ्तगू भी शामिल है, रहमत और आफत खुदा की गुफ्तगू भी शामिल है, अदल खुदा की गुफ्तगू भी शामिल है। सिफात इलाही की तमाम गुफ्तगू बहस तौहीद में आए। मगर अगर कोई इल्म खुदा का इनकार कर बैठे, हाँ खुदा है तो, जैसे बाज़ मगरबी मगरबी मुफक्किरीन ने किया है, मगरबी फिलासफर्स ने, कि एक अंधी ताकत है जो खालिक है, उसके पास इल्म शऊर नहीं है, तो जब उनके मुकाबले में गुफ्तगू होगी तो तौहीद के बाद इल्म पर गुफ्तगू होगी। इसी तरह एक गरोह पैदा हो गया जो खुदा का कायल तो था लेकिन खुदा की अदालत का कायल नहीं था, इसलिए आदल पे गुफ्तगू लाजिम हुई। ये सवाल दिन में किया गया था, मैंने कहा था मैं मिंबर से जवाब दूंगा कि तौहीद के बाद आदल की गुफ्तगू क्यों जरूरी है। इसलिए जरूरी है ताकि सिफात इलाहिया में से आदल की सिफत का इनकार न किया जाए। तौहीद सिखाई आदल पर कायम रहने के लिए, आदल पर इंसान मुकम्मल तौर पे कायम नहीं रह सकता था जब तक कि उसे पूरी हिदायत नसीब न हो। हिदायत देने के लिए नबी का सिलसिला शुरू हुआ, नबुवत ने हिदायत दे दी, अब जरूरत थी कि जो पैगाम उधर से आया है उस पर कोई अमल कराने वाला भी हो। नबुवत और इमामत में बस ये रिश्ता है, खुदा का पैगाम ला के बंदों को देना नबुवत का काम है, उस पैगाम पर अमल करा के बंदों को खुदा तक पहुंचाना इमामत का काम है। नबी ने आके पैगाम सुना दिया कि अल्लाह एक है, नबी ने आके बता दिया अल्लाह की बंदगी करो, नबी ने आके बता दिया कि मैं नबी हूँ मेरी पैरवी करो, नबी ने आके बता दिया कि आखिरत में तुम्हें खुदा के रूबरू जवाब देना होगा। इन तमाम पैगामात पर अमल कौन कराएगा? कौन अमल कराएगा? यही इंसान जिनके ऊपर भरोसा ही नहीं कि पैगाम भी समझे कि नहीं समझे, ये इंसान अमल कराएंगे, ये इंसान अमल कराएंगे कि जिनके बारे में कुरान मजीद में है कि मस्जिद में बैठे रहते थे, रसूल खुतबा इरशाद फरमाते थे, रसूल आयतें सुनाते थे, रसूल आयतों की तफसीर बयान करते थे, ये दरवाजे से निकल के कहते थे ये क्या कह रहे थे, माजा काला आनेफान, ये अभी कह क्या रहे थे। कैसा हाफिजा था सहाबा का, कैसी समझ थी। ऐसे लोग जिन्हें न हुजूर की बात याद रहे, न हुजूर की बात समझ में आए, न कुरान समझ में आए, वो इंसानों को अमल करा सकते हैं? नहीं करा सकते ना। अमल कौन कराएगा? जिसको खुद नबी ने अपने हाथ से जिसका खमीर गूंदा, जिसका किरदार नबी ने बनाया हो, जिसकी शख्सियत को नबी ने उभारा हो, जिसकी शख्सियत को नबी ने सजाया हो, इसीलिए बेइज्जत उस वक्त तक नहीं हुई। ये नबी खल्क ही हुए थे, ये नबी पैदा ही हुए थे, मगर इंतजार करते रहे मैं पैगाम सुनाऊंगा तो अमल कौन कराएगा। जब अमल कराने वाला आ गया और इस काबिल हो गया कि अपनी पिंडलियों पे खड़ा हो सके, पहला हुक्म क्या दिया था पैगंबर ने पहली मजलिस में, परसों रात की मजलिस में मैंने क्या कहा था याद है? मकाम खत्म नबूवत पर फायज हजरत खत्मी मर्तबत ने बहैसियत नबी, बहैसियत रसूल, बहैसियत हुज्जत खुदा सबसे पहला हुक्म क्या दिया? अली की पैरवी करो।
तारीख है तो मैं अपनी तरफ से कह रहा हूं, पहली दावत हुक्म क्या दिया, अली की पैरवी करो, ये मेरा वजीर है, ये मेरा खलीफा है, ये मेरा जानशीन है, ये मेरी तस्दीक करने वाला है, ये है सिद्दीक अकबर। जो ये कहे वो करो। और मुशरिकों ने अबू तालिब को ताना दिया कि तुम्हारा भतीजा तुम्हें तुम्हारे बेटे की इताअत का हुक्म दे रहा है, ये दिरायत है, यानी कोई इनकार नहीं कर सकता कि कौले पैगंबर का मफहूम यही था। जब रोजे अव्वल रोजे दावत दुल आशिरा पैगंबर कहें अली की पैरवी करो, तो मैदान गदीर में जब कहेंगे मन कुंत मौला फहाजा अली उन मौला, तो क्या पैरवी के अलावा कुछ और मानी निकाले जाएंगे? इसलिए याद रखें, खुदा वंद आलम ने मकाम खत्म नबूवत को मुकल्लफ किया था, मुकल्लफ किया था कि आलम बशरी को पैरवी मुर्तजा पर मामूर करे। इसीलिए बहैसियत नबी सबसे पहला हुक्म दिया अली की पैरवी करो, दुनिया से जाते जाते सबसे आखिरी हुक्म दिया अली की पैरवी करो। तफसीले पैगाम खत्म नबूवत में लिखना शुरू करें तो करोड़ों सफ़े लिखते चले जाएं, खुलासा लिखना चाहें तो बस एक जुमला है, अली की पैरवी करो। तारीख पहला पैगाम नबवी अली की पैरवी करो, आखिरी पैगाम नबवी अली की पैरवी करो, तफसील सारा इस्लाम, खुलासा अली की पैरवी। हाँ अली की पैरवी परस्तिश नहीं, पैरवी परस्तिश नहीं, अली से सीखो खुदा को सजदा कैसे करते हैं, अली से सीखो नबूवत का कलमा कैसे पढ़ते हैं, अली से सीखो नबूवत का साथ कैसे देते हैं, अली से सीखो नबूवत पर कैसे जान फिरते हैं, अली से सीखो कैसे जिहाद करते हैं, अली से सीखो कैसे सुलह करते हैं, अली से सीखो कैसे नमाज पढ़ते हैं, अली से सीखो कैसे जकात देते हैं, अली से सीखो कैसे रोजा रखते हैं, अली से सीखो कैसे हज करते हैं, अली से सीखो कैसे उमरा करते हैं, अली से सीखो कैसे बेवाओं की सरपरस्ती करते हैं, कैसे यतीमों की दस्तगीरी करते हैं, माज से माज तक के मामलात अली से सीखो। इसीलिए मैंने अर्ज किया था कि हमसे ज्यादा इश्क मुस्तफ़ा कौन कर रखेगा, हमने इश्क मुस्तफ़ा अली से सीखा है। हमने इश्क मुस्तफ़ा अली से सीखा, अली जो कहा करते थे अना अब्दुम मिन अबीद मुहम्मद, मैं तो मोहम्मद के गुलामों में से एक गुलाम हूँ। यह है अली की बूतराबी। मैं तो मोहम्मद के गुलामों में से गुलाम, अब समझो मोहम्मद क्या है और समझो अली क्या है।
दुनिया में किसी को थोड़ी देर के लिए रसूल ने अपने पास बैठा लिया, किसी को थोड़ी देर के लिए साथ ले लिया, किसी को थोड़ी देर के लिए गुफ्तगू कर ली, तो जाने क्या क्या बनने की कोशिश की। ये अली है जिसने रसूल की आगोश में ज़िंदगी पाई, जिसने रसूल की ज़बान चूस चूस के पड़ा हुआ, जिसको रसूल ने अपने शाने पर बुलंद किया, जिसके कदम मोहर नबूवत पर करार पाए, ये अली है। और कह रहा है अना अब्दुम मिन अबीद मुहम्मद। इस अली से हसद ना करो, समझे मकाम ख़त्म नबूवत क्या है। मकाम ख़त्म नबूवत, मकाम ख़त्म नबूवत मुकल्लफ है अली का तआरुफ़ कराने पर। मकाम ख़त्म नबूवत वो है कि जहाँ पर ऐसे रहनुमा पेश किए जा रहे हैं कि ज़मानत है कि इनकी रहबरी में रहेगा इंसान तो मुशरिक नहीं बनेगा। ख़त्म नबूवत का इत्मीनान इन पर है कि अगर इनकी रहबरी में रहेगा मुशरिक नहीं बनेगा, इनकी रहबरी में रहेगा काफिर नहीं बनेगा, इनकी रहबरी में रहेगा बिदअती नहीं बनेगा, इनकी रहबरी में रहेगा ज़ईफ़ुल इत्तेक़ाद नहीं बनेगा, इनकी रहबरी में रहेगा तो अच्छा मोमिन बनेगा, इनकी रहबरी में रहेगा तो अच्छा सजदा गुजार बनेगा, इनकी रहबरी में रहेगा तो अच्छा मुजाहिद बनेगा, इनकी रहबरी में रहेगा तो अल्लाह का अच्छा बंदा बनेगा। अब्दियत की शान रहेगी, इनकी रहबरी में रहेगा तो इसकी खाक कुंदन बन जाएगी, इनकी रहबरी में रहेगा तो ये एक मुश्त खाक नार को गुल कर देगा, शैतान की के आतिशी मिजाज को भी खाकिस्तर कर देगी और जहन्नम को भी गुल कर देगी। बेशक मोहब्बत अली जिस दिल में हो उस दिल तक आतश जहन्नम की हरारत पहुंच नहीं सकती। बेशक मगर मोहब्बत हो, मोहब्बत मोहब्बत मोहब्बत। अभी फिर साल भर अगर इंशाअल्लाह खैर वाफियत से गुज़र गया और फिर तौफीक हुई कि मैं यहाँ आ रहा तो अर्ज़ करूँगा कि मोहब्बत की शनाख्त क्या होती है। शुआरा तशरीफ़ फरमाएं, ये खूब गज़लें कहते हैं, खूब गज़लें कहते हैं, गज़ल में मोहब्बत ही की बातें होती हैं, मगर मोहब्बत क्या चीज़ है, मोहब्बत क्या जौहर है, इश्क क्या जौहर है। इश्क वो आग है जिसमें तक कर ये खाक कुंदन बन जाती है, लेकिन वो इश्क कुछ और शय है। इश्क खुद एक लुत्फ इलाही है, मोहब्बत खुद एक लुत्फ इलाही है, एक अतिया इलाही है। ये जो लोग मोहब्बत की तकसीम करते हैं कि मोहब्बत मजाजी होती है और हकीकी होती है, ये सब तकसीम इस बात पे मबनी है कि लोग मोहब्बत से आशना नहीं। मजाजी मोहब्बत कोई मोहब्बत होती है? मादी कशिश को मोहब्बत नहीं कहते। मादी कशिश को मोहब्बत नहीं कहते, मोहब्बत खुद गैर मादी हकीकत है।
मोहब्बत दो वजूदों के गैर मादी ताल्लुक को कहते हैं। गैर मादी जब कह रहा हूं तो इसमें एक हकीकत और पोशीदा है, टूटने की सिफत मादे में होती है, गैर मादी हकीकतें टूटा नहीं करती। मादे के जर्रे टूटते बिखरते हैं, मुजर्रद हकीकतें शिकस्त नहीं पाती, उनमें शिकस्तगी नहीं आती, उनमें खस्तगी नहीं आती। मोहब्बत खुद एब्स्ट्रैक्ट रियलिटी है, मुजर्रद हकीकत है। मोहब्बत या वजूद में आती है तो लाजवाल होती है। मोहब्बत वजूद में आती है तो लाजवाल होती है, फिर मोहब्बत के रिश्ते टूटा नहीं करते। यहाँ ये हो कि पहले मोहब्बत थी, अब मोहब्बत नहीं रही, इसका मतलब वो जो थी वो मोहब्बत नहीं थी। एक मादी कशिश थी, ख़त्म हो गई। मोहब्बत कुछ और है। और फिर अली से मोहब्बत, अली से मोहब्बत मुवाहिद बनाती है, अली से मोहब्बत मोमिन बनाती है, अली से मोहब्बत परहेजगार बनाती है, अली से मोहब्बत मुत्तकी बनाती है, अली से मोहब्बत सलमान बनाती है, अली से मोहब्बत अबू ज़र बनाती है, अली से मोहब्बत मीसम बनाती है, अली से मोहब्बत हबीब इब्न मज़ाहिर बनाती है। एक एक जुमले एक एक किताब है, एक एक जुमला एक एक किताब है, मतालिब हैं। सलमान यानी क्या, अबू ज़र यानी क्या, मीसम यानी क्या, एक एक किताब है। बस गुफ्तगू ख़त्म कर रहा हूँ, अब इससे ज़्यादा पढ़ने की ताकत नहीं है। मकाम ख़त्म नबूवत से मुतालिक थोड़ी सी गुफ्तगू हुई है, अभी बहुत बाकी है। बहुत बिखरी हुई गुफ्तगू समेट कर आपके सामने पेश कर रहे हैं, मगर ये याद रखिए इसमें कोई मुबालिगा नहीं है, कोई मेरा खतीबाना जुमला नहीं है। मकाम ख़त्म नबूवत का पैगाम खुसूसी है इत्तिबाए अली। ये कोई मुबालिगा नहीं है, कोई खिताबत नहीं है, कोई शायरी नहीं है, ये तारीख की सच्चाई है। बहैसियत खातमुन नबीयीन सबसे पहला हुक्म दिया अली की पैरवी का, सबसे आखिरी हुक्म दिया अली। ये अली की पैरवी के मानी क्या है? ठहरिए, दो एक जुमले और कही दूं। कल जो मैंने सवाल उठाया था कि हमारा निज़ाम हुकूमत क्या होना चाहिए, नज़रिया हुकूमत क्या होना चाहिए, और आज जो मैंने जुमला कहा कि इंसान की इंसानियत महफूज तब रहेगी कि जब वो एक नज़रिए और निज़ाम की पाबंदी करे। ये नज़रिया और निज़ाम क्या है? नज़रिया व निज़ाम विलायत। ये निज़ाम विलायत, ये नज़रिया विलायत। कायनात अगर चल रही है तो निज़ाम विलायत के तहत, और माशरे इंसानी भी अगर मुनज़्ज़म हो सकता है और अदल व दाद व क़िस्त व इंसाफ का हक अदा कर सकता है तो सिर्फ निज़ाम विलायत से। यह निज़ाम विलायत, ये निज़ाम विलायत इब्तिदाअन मुनहसर है ज़ात खुदा में, ज़ात खुदा में मुनहसर। कोई वली नहीं है सिवाय खुदा के। विलायत तकवीनी खुदा की ज़ात में मुनहसर, विलायत तशरीई खुदा की ज़ात में मुनहसर। तकवीनी किसे कहते हैं? तकवीन कहते हैं बनाने को, ईजाद करना, बनाना। तशरीई किसे कहते हैं? कानून बनाने को। कानून वही बना सकता है जो कोई चीज़ बनाए। ये नहीं हो सकता कि चीज़ तो कोई बना रहा है, कानून कोई और बना रहा है। आजकल की आम सी मिसाल दे दूं, हर घर में माशाल्लाह कंप्यूटर है। आज तो मैं एक देहात में घूमने गया था, वहाँ भी कंप्यूटर रखा हुआ था, कंप्यूटर है, लैपटॉप है।
अब जिस कंपनी का हो, IBM का हो और टोशीबा का हो और किस किस का हो, जितनी कंपनियाँ, मुझे तो आता नहीं इतना। जो कंपनी कंप्यूटर बनाएगी, लैपटॉप बनाएगी या मोबाइल बनाएगी, कुछ बनाएगी, वही कंपनी उसके इस्तेमाल के तरीके बताएगी। ऐसा तो नहीं होगा कि बनाए कोई और इस्तेमाल का तरीका कोई और बताए, मुमकिन है? मैंने बड़े से बड़े इंजीनियर्स को, पढ़े लिखे तालीम याफ्ता लोगों को देखा है, कोई नया मोबाइल हाथ में आ गया तो वो टटोलते रह जाते हैं कि ये ऑपरेट कैसे होगा, क्योंकि उन्होंने पहली बार उसको इस्तेमाल करना शुरू किया है। जिसके हाथ में पहले था उससे पूछते हैं, भैया बताओ कैसे ऑपरेट होगा। इसके मानिए कि हर कंपनी जब कुछ बनाती है तो वो ख़ुद उसके इस्तेमाल के तरीके बताती है। ये इस्तेमाल का तरीका, ये है तशरीअ। वो चीज़ का बनाना वो है तकवीन। इस पूरी कायनात को बनाया किसने है? अल्लाह ने। तकवीन किसकी है? अल्लाह की। ईजाद किसकी है? अल्लाह की। तशरीअ कौन करेगा? तकवीनी विलायत भी ज़ात हक में मुनहसर, तशरीई विलायत में ज़ात हक में मुनहसर। कोई वली नहीं है। किसी को भी वली माना तो शिर्क। अपनी तरफ से आप किसी को वली बनाए, शिर्क, कुफ्र। मगर खुद खुदा किसी को मनसब दे दे, और चारा नहीं है। आप शहर मुल्तान में IBM का लैपटॉप ले लें, नोटपैड ले लें, और उसमें ज़रा सा कुछ गड़बड़ हो जाए, बनाने वाला कौन आएगा? IBM कंपनी का। और दूसरी कंपनी का आया तो बिगाड़ देगा। और थोड़ी देर के लिए अगर बना भी दिया उसने, फिर ख़राब हो जाएगा। और यही नहीं होगा, अगर किसी और को दिखा दिया और फिर गए उस कंपनी के पास तो कहेंगे अब गारंटी नहीं रह गई। जिस कंपनी का है उसी का आदमी आएगा बनाने के लिए, किसी दूसरे को दरमियान में लाए गारंटी गई। विलायत ज़ाते हक में मुनासिर है, इसीलिए वो ऐलान कर रहा है इन्नमा वलीयुकुमुल्लाह, मैं हूँ वली, या मेरा रसूल है या वो जिन्हें मैं वली बनाऊ। तुमने किसी को बनाया तो गारंटी गई। मैं गारंटी का लफ्ज इस्तेमाल कर रहा हूँ, मैं ऐसे अल्फाज आमतौर पर इस्तेमाल नहीं करता हूँ, मैं कुछ ज़्यादा ही सलीस गुफ्तगू कर रहा हूँ। यही गारंटी, ये हक शफाअत है। ये गारंटी क्या है? हक शफाअत। गारंटी कब महफूज रहेगी? जब दरमियान में गैर से रुजू ना हो। गैर से रुजू किया, गारंटी खत्म। गैर से रुजू किया, शफाअत मुस्तफा से महरूम। शफीए रोज़े जज़ा मुस्तफा हैं बिला शक, मगर गैर से रुजू ना हो। मुस्तफा, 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 मुहम्मद, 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 अव्वलुना मुहम्मद। औसतुना मुहम्मद, आखिरुना मुहम्मद। सफर मुहम्मद से मुहम्मद तक रहेगा तो शफाअत का हक महफूज रहेगा। दरमियान में कहीं भी सिलसिला टूटा, शफाअत से, शफाअत से महरूम हो जाओगे। ये निज़ाम विलायत है। दुनियावी हुकूमत में भी यही निज़ाम चलेगा, कोई और निज़ाम नहीं चलेगा।
वो कैसे चलेगा? अल्लाह सुबहान व तआला की ज़ात गिरामी में विलायत मुनहसर है, मगर अल्लाह सुबहान व तआला तो नाजिल हुआ नहीं कहीं की बादशाहत संभालने के लिए, कहीं की भी बादशाहत संभालने के लिए। और उसने अपने नबियों को भी जो भेजा तो जाबिर बना के नहीं, डिक्टेटर बना के नहीं, मुसल्लत नहीं किया। देखिए इब्तिदाए तकरीर में जो मैंने कहा था, खुदा ने कोई भी बात की तो अपने इल्म का हवाला दिया, कुदरत का हवाला नहीं दिया। वो रब है ना, वो चाहता है इंसानों की ऐसी तरबियत हो कि वो निज़ाम हक को कबूल करके उसे नाफिज करें, निज़ाम हक को कबूल करके नाफिज करें, न ये कि उन पर नाफिज किया जाए। इसलिए नबी आए, इमाम आए, और वो तरबियत जहनों की करते रहे। नमरूद खुदाइत का दावा करता रहा, इब्राहिम जहन की तरबियत करते रहे। फिरौन खुदाई का दावा करता रहा, मूसा जहन की तरबियत करते रहे। बादशाह मिस्र खुदाई का दावा करता रहा, यूसुफ जहन की तरबियत करते रहे। ये जहनी तरबियत का सिलसिला मुस्तफा तक पहुंचा। सरकार रिसालत मआब ने जहनों की तरबियत की और उसके बाद मरकज़े विलायत की तरफ हिदायत फरमाई। ये वली हैं, नबुवत मुझ पे खत्म है, मेरे बाद नबी कोई नहीं आएगा, अब मेरे बाद इमामत और विलायत है। वाज़े है, ये विलायत इंसानों को कबूल करना है। वली को आकर अपनी विलायत नाफिज नहीं करनी है, जैसे नबुवत को कबूल करना है नबुवत नाफिज नहीं करनी है। निजाम रुबूबियत ये, खुदा अपनी सल्तनत को चाहता है कि बंदे कबूल करें, नाफिज नहीं करता। खुदा आज चाहे कि सारे बंदे उसका सजदा गुजार हो जाएं, तो मुमकिन है कि कोई सजदा गुजार न रहे, मुमकिन है। जिस तरह आसमान से कतरे टपकते हैं बारिश के, हर शख्स वक्त पर सजदा रेज हो जाएगा। जैसे एटम में इलेक्ट्रॉन गर्दिश कर रहा है, वैसे हर इंसान 24 घंटे में मुअय्यन काम करता रहेगा। इधर सूरज ग़ुरूब हुआ, सर झुक जाएगा सजदे के लिए। सूरज तुलू होने से पहले फज्र नमुदार हुई, सर झुक जाएगा सजदे में। नमाज पढ़ेगा इंसान, रमज़ान मुबारक में रोज़ा रखेगा, हर काम होता रहेगा। लेकिन परवरदिगार निज़ाम जबर के तहत नहीं चाहता कि उसकी बंदगी हो, इख्तियार से चाहता है बंदगी हो, मोहब्बत से चाहता है बंदगी हो, मवद्दत से चाहता है बंदगी हो। जब उसने अपनी हुकूमत जबर से कायम नहीं की, खुदा ने अपनी उलूहियत जबर से नहीं मनवाई, तो ये कैसे समझा जा सकता है कि अली वली खुदा होकर अपनी खिलाफत जबर से मनवाए। खुदा है तो फिरौन को मार क्यों नहीं देता? खुदा बरहक खुदा है तो नमरूद को नाबूद क्यों नहीं कर देता? खुदा बरहक खुदा है तो शद्दाद को फना क्यों नहीं कर देता? खुदा बरहक खुदा है तो अपनी खुदाई दिखाता क्यों नहीं? जब
खुदा के यहाँ ये सवाल नहीं है तो जानशीन खुदा के यहाँ सवाल नहीं हो सकता कि अली मुस्तहिक के खिलाफत थे तो तलवार क्यों नहीं उठाई। अपनी विलायत जबरन मनवाता है, जिसको सादत नसीब हो वो खुदा का सजदा करे, जिसे सादत नसीब हो वो अली की बंदगी करे। ये तो सादतों की बात है, ये किस्मतों की बात है, ये तबीयतों की बात है, ये दिल की पाकीजगी की बात है। जबर का दखल नहीं है। ये निजामे विलायत है, निजामे विलायत जबरन नाफिज नहीं किया जाता, जहनों की तरबियत की जाती है कि वो निजामे विलायत को कबूल करें। अब ये तरबियत का अमल जारी है, जब इंसानियत इस काबिल हो जाएगी तो वली आसर जहूर फरमाएगा। मगर हमें आपको अपनी तबीयतों को उसकी विलायत कबूल करने के लिए आमादा करना है, आमादा करना है। यह आमादगी कैसे होगी? सरकशी से? अनानियत से? मैं ये समझता हूं ये सरकशी होगी उलमा की तकलीद से। ये सरकशी दूर होगी उलमा की तकलीद से। उलमा की तकलीद इसलिए लाजिम है कि आप तरबियत पाकर इमाम की बयात के लायक बन सकें। ऐसे ही इमाम की बयात कर लेंगे, इमाम की बयात के लायक तो बने। ये तैयारी कैसे होगी? उलमा की तकलीद से। तवज्जो रहे, हमारी माएँ बहनें भी सुन रही हैं, हजरात भी सुन रहे हैं, बच्चों की तरबियत करें। पुराना जुमला एक दोहरा रहा हूँ जो लाहौर में कहा था, तरबियत करें। एक सादा सा मसला है, तकलीद का मसला क्या है? क्या है मसला तकलीद? तकलीद जुज़ निज़ाम विलायत है। मुमकिन नहीं है कि निज़ाम विलायत कायम हो जाए जब तक कि तकलीद ना हो। तकलीद अकली मसला है, तकलीद फितरी मसला है, इंसान की फितरत में है तकलीद। आप लिबास पहने बैठे हुए हैं, आपने खुद सिया है, किसी दर्जी ने सी दिया, अच्छे टेलर ने सी दिया, आप उसकी तकलीद में हैं। आप घर पे खाना खाते हैं, खातून खाना ने जैसा बना के दे दिया, आप खाना खा लेते हैं। आप खाने के मामले में खातून खाना की तकलीद फितरी मसला है। आपको घर बनाना है, घर बनाना है, ज़मीन आपकी, पैसा आपका, रहना आपको है, ज़रूरत आपकी, लेकिन सिविल इंजीनियर ने जो नक्शा बना के दे दिया उसके मुताबिक नक्शा घर बनेगा, ये क्या है? तकलीद। यानी हर शोबे ज़िंदगी में जो उस शोबे का इल्म रखने वाला हो, इल्म रखने वाला हो। तकलीद इल्म की है, जहल की नहीं। तकलीद इल्म की है, जहल की नहीं। फख्र करो कि क्या निजाम तुम्हें मिला है। गुमराह कर रहे हैं लोग तुमको, होशियार हो जाओ। मालूम है मराजे दीन की मुखालिफत क्यों हो रही है? मसलक व मजहब शिया में दो कायदे हैं, सिर्फ इल्म भी शर्त नहीं है, इल्म और अदालत, इल्म और अदालत, इल्म और अदालत। जो आलिम भी हो आदिल भी, आलिम भी हो आदिल भी, आलिम भी हो आदिल भी, उसकी तकलीद जायज़ है। अगर आलिम
ظالم ہے اور عادل نہیں تو تقلید نہیں ہو سکتی. یہ دو ہی تو شرطیں ہیں, تیسری کوئی شرط نہیں ہے. اس کے معنی ہے کہ تقلید اسی پہ کرا ہوگی یا جو ظالم ہوگا یا جاہل. تقلید یا عالم کی ہے یا عادل کی, تو تقلید کی مخالفت وہ کرے گا جسے یا علم سے نفرت ہو یا عدالت سے. سنو سمجھ کے جاؤ. کھلے ہوئے ہیں آفاق دنیا کے. دنیا کا الیکٹرانک میڈیا آپ کے سامنے ہے, دنیا کا پرنٹ میڈیا آپ کے سامنے ہے. تمہاری اس قیادت سے حسد ہے دنیا والوں کو, وہ نہیں چاہتے کہ تمہاری ایسی قیادت رہے, وہ نہیں چاہتے کہ اس قیادت سے وابستہ رہو. ایسے علماء سے وابستہ رہو گے, ایسے روحانی افراد سے وابستہ رہو گے, ایسے متقی افراد سے وابستہ رہو گے. آیت اللہ العظمیٰ بہجت, آیت اللہ العظمیٰ وحید خراسانی, آیت اللہ العظمیٰ جوادی آملی, آیت اللہ العظمیٰ سیستانی, ایسی قیادت دنیا کو نصیب نہیں ہے. اس قیادت پہ ناز کرو. یہ قیادت وہ ہے جو معصوم تک پہنچائے گی, یہ قیادت وہ ہے جو نظام ولایت کو قائم کرے گی اور قائم کر رہی ہے. آیت اللہ العظمیٰ خامنہ ای ولی فقی ہے. نظام ولایت نظام ہے, نظام ہے, یہ ولایت کا نظام. چھوٹی سی مثال دے دوں, عراق میں امریکہ کے گورنر صاحب تھے پال بریمر, تقریباً 15-16 مہینے گورنر رہے. 15-16 مہینے لگاتار کوشش کرتے رہے کہ آیت اللہ العظمیٰ سیستانی سے ملاقات ہو جائے. قیادت, روحانی قیادت. یہ آیت اللہ سیستانی, اسی زمانے میں میں عراق گیا, بہت سے زائرین گئے ہوں گے, زائرین سے ملے, مجھ سے ملاقات کی, سوا گھنٹے ان کے محضر میں بیٹھا. پال بریمر امریکہ کا گورنر 16 مہینے تک اصرار کرتا رہا چند منٹ دے دیجئے, ان کا میرے پاس ملاقات کے لیے وقت نہیں. تاریخ تاریخ تاریخ, ملاقات کے لیے وقت نہیں. اس کے بعد انہوں نے 15-16 صفحے کا خط لکھا, یہی عراق کے سیاسی حالات. آغائے سیستانی ظاہر سیستان کے ہیں, اصلاً سیستان ایران میں. انہوں نے 16 صفحے کا جواب 3 لفظوں میں لکھا, آپ امریکی ہیں, میں اصالتاً ایرانی ہوں, بہتر ہے کہ عراقیوں کا قضیہ عراقیوں پہ چھوڑ دیا جائے, والسلام. یہ سبب تھا جو بعد میں بیان آیا حضرت بش کا. بیان, انہوں نے کہا کہ میری خواہش ہے کہ کچھ وقت مجھے ملتا تو میں اس مرد بزرگوار سے ملتا جس کا نام سیستانی ہے. جیسے ہی میں نے یہ نیوز پڑھی ہنسی آ گئی. میں نے کہا آپ کو وقت ملتا یا نہ ملتا, ان کے پاس کب وقت تھا کہ آپ سے ملتا. یہ قیادت ہے, اس قیادت سے تمہیں جدا کیا جا رہا ہے. مراجع کی ناقدری کرتے ہیں, علم کی ناقدری کرتے ہیں, تقوی کی ناقدری کرتے ہیں, نظام تقلید کو پامال کرتے ہیں. یہ نظام ولایت کا حصہ ہے. جوانوں, عزیزوں, بچوں, بوڑھوں, بزرگوں, سمجھو کہ حقیقت کیا ہے. 21ویں صدی میں آپ سانس لے رہے ہیں, 21ویں صدی میں سانس لے رہے ہیں. یہ اجتہاد کا سلسلہ برکات ختم نبوت میں سے ہے. اب وقت نہیں رہ گیا اور ختم نبوت کی بحثیں رہ گئیں.
برکات ختم نبوت میں سے ہے یہ اجتہاد کا سلسلہ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ پر ختم نبوت کے جو اسباب و اسرار ہیں ان میں سے ایک راز یہ ہے کہ انہوں نے اجتہاد کا دروازہ کھولا. امت کو مجتہدین کے سہارے چھوڑا کہ اللہ غیب الغیب ہے, وہ اتر کے حکومت نہیں کر سکتا. اس نے نبی بھیجے, نبی حکمت الہی ہمیشہ نہیں رہ سکتا, اس کے بعد امامت رہے گی. امامت بھی حکمت الہیہ ہے کہ ہمیشہ ظاہر نہیں رہے گی. تو جب امامت ظاہر نہیں رہے گی تو کون رہے گا ولی؟ نائب امام, مجتہد, فقیہ جامع و شرائط, عالم عادل. یہ نظام ہے, یہ نظام ہے. بس دو جملے کہہ کے گفتگو ختم کر رہا ہوں. جس طرح اللہ کی حکومت سرحدوں میں محدود نہیں ہے, اسی طرح مرجعیت سرحدوں میں محدود نہیں ہے. ایک شیعہ مومن متدین متعہد, ایک مومن متعہد متدین امریکہ میں ہو تو سیستانی صاحب کے حکم پہ عمل کرتا ہے, پاکستان میں ہو تو سیستانی صاحب کے حکم پہ عمل کرتا ہے, ہندوستان میں ہو تو سیستانی صاحب کے حکم پہ عمل کرتا ہے. کرتا ہے نہیں کرتا ہے, یہ ہے نظام. یعنی پورا معاشرہ انسانی ایک ڈسپلن میں ہے. توجہ ہے؟ بالکل اسی طرح جس طرح میں نے ایک جملہ کہا تھا حیدرآباد میں کہ ہر پرچم سرنگوں ہو جاتا ہے سرحدوں کے ساتھ. پاکستان کا پرچم ہندوستان کی ہر عمارت پہ آپ جا کے نہیں لگا سکتے, ہندوستان کا پرچم پاکستان کی ہر عمارت پہ نہیں لگا سکتے, آپ امریکہ کا پرچم پاکستان میں ہر عمارت پہ نہیں لگا سکتے, آپ پاکستان کا پرچم امریکہ میں ہر عمارت پہ نہیں لگا سکتے, مگر یہ پرچم, یہ سرحدوں میں محدود نہیں ہے. نہ خدا کی حکومت سرحدوں میں محدود, نہ ہمارا حکم سرحدوں میں محدود, نہ ہمارا پرچم سرحدوں میں محدود. قدر کرو, یہ مرجعیت یہ آزاداری دونوں کو جوڑ کے رکھے. یہ اجتہاد و مرجعیت اور یہ آزاداری, یہ دونوں ہمارا سرمایہ ہے, دونوں ہماری قوت ہے, دونوں ہمارے قلعے ہیں. علمی قلعہ مرجعیت ہے, سماجی قلعہ آزاداری ہے. اس آزاداری میں اسلام محفوظ ہے. یہ عالم عالم توحید ہے, یہ علم علم ختم نبوت ہے, یہ علم علم ولایت ہے. لیکن ایک سبب ہے جو یہ علم علم عباس کہلاتا ہے, ایک خاص سبب ہے. ہے یہ علم علم توحید, ہے یہ علم علم ختم نبوت, ہے یہ علم علم اسلام, ہے یہ علم علم ولایت, مگر کوئی خاص سبب ہے جو یہ عالم عباس کہلاتا ہے. اس لیے کہ جب تک محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دور میں بھی رہا, اس عالم کے نیچے مومن بھی رہے منافق بھی, حضرت علی کے دور میں بھی صفین تک مومن بھی رہے منافق بھی. اس عالم کے نیچے جب تک یہ محمد کے دور میں رہا صلی اللہ علیہ وسلم, اس کے نیچے مومن بھی رہے منافق بھی, علی کے دور میں بھی مومن بھی رہے منافق بھی. جب عباس کے ہاتھ میں یہ علم آیا ہے, اب اس علم کے نیچے کیا کیا مومن چہرے,
हबीब इब्ने मज़ाहिर हैं, मुस्लिम इब्ने औसजा हैं, ज़ुहैर क़ैन हैं, हुर हैं, कैसे कैसे मोमिन हैं। अब कहीं निफाक का नाम नहीं है, अब कहीं ज़ौफ़ एतिक़ाद का नाम नहीं, अब कहीं ज़ाफ़ ईमान का नाम नहीं। इसलिए ये आलम आलम अब्बास कहलाता है। बस गुफ्तगू ख़त्म हो गई। ये आलम कभी सरनिगू नहीं होगा, ये आलम हमेशा सरबुलंद रहेगा। और इस आलम से वाबस्ता पूरी तहजीब अज़ा हमेशा बाकी रहेगी। इस तहजीब अज़ा से वाबस्ता हर चीज़ एक अहमियत रखती है। आलम की अहमियत क्या है, मैंने अर्ज़ किया, आलम निशान है हमारे निज़ाम का, निज़ाम तौहीद, निज़ाम विलायत। और इसके ऊपर जो पंजा है वो किसी के कटे हुए हाथों की याद दिलाता है। याद, याद दिलाता है। हमारी आज़ादारी के निज़ाम में जो कुछ है हर चीज़ किसी न किसी चीज़ की याद दिलाती है। हम जो जुलजनाह सजते हैं इसकी भी एक हिकमत है। घोड़ा है लेकिन किसके घोड़े की शबीह बनाते हैं, हुसैन की। बस इसकी फ़लसफ़ा समझ लीजिए, क्यों बनाते हैं, क्यों बनाते हैं। इल्म हो तो फिर रस्मों की वक़्त होगी और उसमें इफ़रात व तफरीत नहीं होगा। क्यों बनाते हैं, इमाम हुसैन सलाम के असप बावफ़ा की खसूसियतें बेनज़ीर हैं। जैसे रसूलुल्लाह का नाका था, जब रसूलुल्लाह मक्के से मदीने हिजरत करके आए थे तो हर शख्स चाहता था मदीने में कि नाका उनके दरवाज़े पर, उनके घर। रसूल ने क्या फरमाया, ख़ुद उतर आए, नाके की नकेल उसकी गर्दन पे डाल दी, कहा इसे छोड़ दो, इन्नहा मामूरा, ये अल्लाह की तरफ से मामूर है, जहाँ ख़ुद बैठ जाएगा वहीं मैं मंजिल करूँगा। ये तारीख़ है ना, ये शान हमें हुसैन के रहवार में मिलती है। ये तारीख़ में है कि जब करबला आ गई घोड़ा खुद ब खुद रुक गया। करबला आ गई घोड़ा खुद ब खुद रुक गया। और बात इतनी मुशाबहत देखी आपने, वो नाका था मामूरा, ये घोड़ा है, जैसे मालूम था खुद ब खुद रुक गया। कहीं और से इसे आमर है कि यहीं रुक जाना है। फिर इस घोड़े ने किस कदर वफादारियाँ की हैं इमाम के साथ, आपको अंदाज़ा है कितना बाशऊर था ये। इमाम का बहुत साथ दिया है इसने, कितना साथ दिया, कब तक साथ दिया। एक रिवायत मेरी निगाह से गुजरी है, जब हज़रत अली अकबर ज़मीन पे तशरीफ़ आए, तो सरकार सैयदुश्शुहदा ने क्या फरमाया था, बेटा तुम्हारे मर जाने से मेरी आंखों का नूर जाता है। या बुनई अला दुनिया बादक अलाफा, इस दुनिया पर तेरे बाद खाक है खाक। और इमाम की, इमाम बहसियत बाप बहसियत पदर, जब इमाम जवान बेटे के लाशे पे जाना चाहते थे तो बार बार गिर पड़ते थे, ठोकर लगती थी, ज़मीन पे गिर जाते थे फिर उठ जाते थे। इमाम की हालत देखकर, और इमाम उस वक्त पैदल जाना चाह रहे थे, तेज़ी से अपने पाँव पे दौड़ते हुए जा रहे थे, उस वक्त फिर असब बावफा ने इमाम की आस्तीन को अपने दांतों से पकड़ लिया और इमाम को लेकर जवान बेटे के लाशे तक पहुँचा। और सुने, अली अकबर का लाशा उठाने के बाद जब अब्बास ने कहा है आका मेरा आखिरी सलाम, सुने, हुसैन उस वक्त अस्पे बावफा पे थे, घोड़े पे थे, चले अब्बास के लाशे की तरफ, मगर घोड़ा चलते चलते एक मर्तबा रुक गया, घोड़ा रुक गया, घोड़ा रुक गया। हुसैन ने
घोड़े से पूछा, सबक क्या है, क्यों आगे नहीं बढ़ता? घोड़े ने इमाम को देखा और ज़मीन की तरफ इशारा किया। इमाम ने देखा अब्बास का हाथ कटा। कुछ दूर और आगे बढ़े, घोड़ा फिर रुका, फिर इशारा किया, देखा दूसरा। अज़रुकुम अल्लाह, ये हुसैन का आसमे बाबा पाए, ये हुसैन का वफादार घोड़ा है। और सुने, जब कोई नहीं रह गया, हुसैन यको तन्हा थे, हुसैन के सीने मुबारक पर एक सहशोभा तीर आकर लगा। मैं 9 मुहर्रम को पढ़ चुका हूं, मगर सुने, ये तीर सहशोभा के मानी समझते हैं आप? जो लोग उस ज़माने के असलहों का इल्म रखते हैं, रिसर्च करते हैं, वो जानते हैं तीर की कई किस्में होती थी। कुछ सादा तीर होते थे, कुछ से पहलू तीर होते थे, कुछ से शोभा तीर होते थे। ये से शोभा तीर वो होते थे जो आगे से इस तरह मुड़े होते थे कि अगर पैवस्त हो जाएं तो ख़तरनाक साबित हों, और अगर निकाला जाए। ये सीने में जो पेवस्तु अगर सरकार सही सुशहादा निकालते तो आपका कलेजा बाहर आ जाता, कफसा, ये कफसा टूट कर बिखर जाता। सरकार सैयद सुशहादा ने घोड़े की जीन पर सीने को टेक कर वो तीर पुश्त की तरफ से निकाला। फव्वारे की तरह खून बहना शुरू हुआ, हुसैन डगमगाने लगे। उस वक्त घोड़े ने महसूस किया और अपना घुटना तोड़कर खुद को जमीन से करीब किया ताकि आका आसानी से जमीन पर। यह घोड़ा, यह हुसैन का वफादार रहवार। उसके बाद क्या किया? उसने देखा कि आका के जिस्म पर इतने तीर पैवस्त हैं कि जिसमें मुबारक तीरों पर आवेजा है। एक वक्त में 2 काम करता रहा, जब दुश्मन करीब आते थे अपनी टापों से हलाक करता था और अपने दांत से जिसमें मुबारक से तीर निकालता। यह रहवार था जो तीर निकाल रहा था, और जब सरकार सैयद शुहदा का जिसमें मुबारक जमीन पर आ गया, उसने अपनी पेशानी खून में रंगी और ये आखिरी खिदमत अंजाम दी कि खयाम हुसैनी तक आया। अब घोड़े की टापों की आवाज मुख्तलिफ थी, ज़ैनब बीवियों को लेकर बाहर आई, देखा जीन खाली है, घोड़ा लहूलुहान है। एक मर्तबा बीबियों ने हल्का किया, वाह हुसैना, वाह मुहम्मदा। सुने सुने हुसैन का घोड़ा रहवार, रहवार। सुने बीबियां हल्के मातम में थीं कि एक मर्तबा देखा, महसूस किया, हुसैन की वो 4 साल की बच्ची वो हल्के मातम में शरीक नहीं है। ज़ैनब ने रबाब की तरफ देखा, रबाब ने ज़ैनब की तरफ, दरे खैमा पे देखा, वो बच्ची खामोश खड़ी है। ज़ैनब ने कहा, बेटी आ जा, बाबा का मातम कर ले, इसके बाद मातम का मौका नहीं मिलेगा। बच्ची आहिस्ता आहिस्ता कदमों से आगे बढ़ी, इस बच्ची को देखकर घोड़े ने गर्दन झुकाई। बच्ची ने अपनी नन्नी नन्नी बाहें घोड़े की गर्दन में डाली और पूछा, मेरे बाबा के वफादार राहवार, इतना बता दे, हल सुकिया भी हम कतलात जाना, मेरे बाबा को पानी पिलाया गया या बाबा प्यासा सही?
اللہ حسن اجرک.